होता है, पूरा फ्लैट होता है, उसको चढ़ाने में कितना दिक्कत होता है। ये देखिए कितना आसानी से मशीन ऊपर चढ़ाया जाता है, ऊपर जाता है। यहाँ पे मशीन चढ़ाने उतारने का कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ट्रेलर एक टेंशन मशीन, बगल में बलूया चल रहा है, टाइप का मशीन खड़ा है और आगे में टेंशन मशीन है। जो किसी का चैन खराब हो गया तो उधर रखा हुआ है। चल रहा है दूसरा का काम, सब सैनी मशीन है 215। केबल चल रहा है, इसको अपने यहाँ लोडो बोलते हैं। वो जो बिल्डिंग है ना, दिख रहा है ये बिल्डिंग तो नहीं लगता, उसी मालिक का है ये काम, उसी ठेकेदार का काम है ये। ऐसा ही बनवाएगा इधर से। जगह में कितना कितना चल रहा है। सब बड़ा बड़ा कितना है, 500 है, 550 है। ये बेसमेंट का काम हो रहा है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का। और ऊपर में भी चल रहा है।